कीम साहब, हाँ जी। आजकल ना नजला जुकाम बुखार हो रहा है मौसम की तब्दीली की वजह से, तो हम्म। इसका कोई इलाज बताएं। एक तो जब मौसम तब्दील हो रहा होता है ना, तो कोशिश करें वैसे ही अपने आप को, बजाय इसके कि आप अपनी इम्यूनिटी को चेक करें कि मुझे तो नहीं हो रहा या मुझे तो ठंड नहीं लग रही, थोड़ा सा जिस किसी को अगर तबीयत सेंसिटिव ज़्यादा हो तो एहतियात कर लिया करें। बाकी ये है कि छोटी इलायची या मलट्ठी वो मुंह में रख लें, और उसका लुआब जाता रहता है, गला भी ठीक रहता है, तबीयत भी बेहतर रहती है। इसके अलावा फटकड़ी पानी में डाल के ना, गर्म पानी में डाल के फटकड़ी, उससे कभी कभी गरारे कर लिया करें। नाक की अच्छी तरह सफाई किया करें वजू करते हुए। तो अगर छींके छींके ज्यादा आ रही हो तो सर ढक लें, सर में बादाम रोगन लगाएं, नाक में बादाम रोगन लगाएं, उससे बेहतर हो जाएगा। बाकी वो है हमारी जो माजून लोआरिश है, लहू त्रिफल उफ्तुकुद्दूस बारहसिंगा वगैरह का मुरक्कब, तो वो इस्तेमाल करें। इस मौसम के लिए बेहतरीन है, हर बंदा इस्तेमाल कर सकता है, मतलब इवन वो घर में छोटे बच्चे को भी आप दे सकते हैं। ठीक है। शुक्रिया।